शरफ मैंने हासिल किया है। यह सूरा मक्के मुकर्रमा में नाजिल हुआ है। जाहिरी तरतीब के एतबार से कुरान मजीद में यह 93 नंबर पे मौजूद है। इससे पहले 92 सूरे नाजिल हुए और इसके बाद 21 सूरे नाजिल हुए। जिस सूरे की मैंने तिलावत की है उसमें 11 आयात हैं, एक रुकू है, 40 कलेमात हैं और 165 हुरूफ हैं। थोड़ा सा मेरे साथ जुड़ जाइएगा, क्योंकि जिस कायनात को अली बर्दाश्त नहीं है आज उसके भी बाप की मजलिस है। तो मैं कोशिश करूंगा के चंद सुतूर आपके अजहान में बिल्कुल नए लिख दिए जाएं, ताकि ज़माने को पता तो चले कि शय कीमती हो तो ज़र्फ बहुत कीमती होता है। सूरह ज़ुहा की तिलावत कर रहा था। यूं तो गुफ्तगू शुरू करने से पहले, ये सरकारे अबू तालिब की दीवान है। इस दीवान का कमाल बताऊं, आपके मौला फरमाते हैं कि अपने बच्चों को दो चीज़ें ज़रूर पढ़ाओ, एक मेरे दादा अबू तालिब की दीवान, दूसरे मेरी दादी सैयदा का खुतबा फदक। थोड़ा सा बोलिएगा मेरे साथ, मैं इस चीज़ पे कभी जोर नहीं देता कि बंदे कितने आए हैं, मैं देखता हूँ सुथरे कितने आए हैं। सुनने वाले चार भी हो तो 4000 पे भारी है। कबूलियत होनी चाहिए। मैं जवानों से, तुम्हारी उम्र इस वक्त टेक लगाने की नहीं है मेरे भाई, थोड़ा सा आगे आओ। हाँ शाबाश, तुमने छठे इमाम का कॉल नहीं सुना। मौला ने फरमाया है कि नौजवान दीन की कमर है, और वो अपनी ही कमर अगर दीवार से लगा देंगे दीन सीधा खड़ा कहाँ से होगा। एक सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। अल्लाह
سورہ زحیٰ کی میں نے چند سطور کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. زحیٰ روشنی کو کہتے ہیں لیکن ہر روشنی کو زحیٰ نہیں کہتے. جو روشنی قیامت تک باقی رہے اسے زحیٰ کہتے ہیں. نہیں تھوڑا سا معنی پہ غور کر لیں. جو روشنی قیامت تک باقی رہے اسے زحیٰ کہتے ہیں. اس ایک سورے میں خدا نے ابو طالب کا بھی ذکر کیا ہے, خدیجہ کا بھی ذکر کیا ہے, ابو طالب کا بھی ذکر کیا ہے, خدیجہ کا بھی ذکر کیا ہے. اب بھی نہیں سمجھے, ابو طالب کے بیٹے کا نام علی ہے, خدیجہ کی بیٹی کا نام فاطمہ ہے, اور دونوں کی اولاد میں سے آخری ابھی بھی روشنی بن کے پردے میں باقی, پردے میں باقی ہے. تو آئیے سرکار ابو طالب پہ گفتگو شروع کرنے سے پہلے ذرا اس سورے کو روایات کی روشنی میں کھنگال لیتے ہیں. ساری باتیں میں نے بتا دی کہ اس پورے سورے میں ایک رکوع 40 کلمات 165 حروف ہیں. ترتیب کے اعتبار سے 93 نمبر کا, اس سے پہلے 92 سورے نازل ہوئے اور اس کے بعد 21 سورے اور نازل ہوئے ہیں جو موجودہ ترتیب ہے. اب سنیے صاحب مجمع البیان لکھتے ہیں, رسول سے پوچھا گیا یا رسول اللہ سورہ زحیٰ پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ آپ نے کہا جو سورہ زحیٰ پڑھے گا اللہ اس سے راضی ہو جائے گا. کائنات میں سب سے بڑی چیز ہے خدا کو راضی کرنا, اور ایک سورہ میں محمد نے بتایا اللہ راضی ہو جائے گا. بھائی راضی کیوں نہ ہو, اس سورہ میں اس کے بابا کا تذکرہ ہے جس نے خدا کی مرضی خریدی ہے. تھوڑا سا جڑتے رہیے گا. پہلا فائدہ, اللہ راضی ہو جائے گا. دیکھیں فائدے تو اس سورہ کو پڑھنے کے 14 ہیں. کتنے فائدے؟ 14. جتنی آپ کی قوت خرید ہوگی اتنی میں بتا دوں گا, جہاں سے آپ کی زبان بند ہوگی میں اپنی زبان دوسری طرف لے آؤں گا. تو آپ جتنا سننا چاہتے ہیں میرے ساتھ جڑے رہیں. پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ خدا راضی ہو جائے گا, رسول فرماتے ہیں. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جو سورہ زحیٰ سمجھ کے پڑھے گا میں اس کی شفاعت کی ذمہ داری لیتا ہوں. دو فائدے ہوئے. اب جو بچے اسکول جاتے ہیں وہ اگر داد نہیں دیں گے تو اگلی بار ایسا کوئی نسخہ شاہد رضوی پڑھے گا ہی نہیں, کیونکہ ملا کا نسخہ نہیں بتا رہا ہوں, مولا کا بتا رہا ہوں. ملا کا نسخہ فیل ہو سکتا ہے, مولا کا نہیں فیل ہو سکتا. یہ جو بول دیتے ہیں وہ لوہے محفوظ کی تقدیر بنتی ہے. لوہے محفوظ کا لکھا بدل سکتا ہے, ان کا بولا بدل نہیں سکتا. اگر یقین نہ ہو تو علی اپنے کمالات بیان کر رہے تھے, ایک شخص کھڑا ہوا اور کہتا یا علی تم بھی عجیب عجیب باتیں کرتے ہو, کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کر دیا تم نے, یہ کر دیا تم نے, یہ کر دیا تم نے. علی پہ بھونکا, بس علی نے اس کی طرف دیکھ کے کہا اس سعود. اب جو لوگوں نے دیکھا کتا بن گیا تھا. یہ نہیں کہا کہ کتا بن جا, ایک سو تھک. بھئی اس نے کیا کیا تھا بچوں, جرم کیا تھا اس کا؟ علی کی فضیلت میں شک کیا تھا. نہیں بھاؤ نگر میں فکرہ پڑھاؤ, علی کی فضیلت میں شک کیا تھا. علی نے جھٹکے میں اسے کتا بنا دیا. 1400 سال ہو گئے, اگر اب بھی کوئی شک کرے گا کلی بیٹھا ہے. تو تیسری فضیلت کیا ہے سورہ زحیٰ کی؟ ابو طالب سے منسوب سورہ ہے نا, خدیجہ سے منسوب سورہ ہے نا. اچھا اس سورہ کی آخری آیت کیا پتا ہے؟ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اے محمد یہ جو میں نے نعمتیں دی ہیں نا اسے بار بار گنوانا. اللہ اکبر, یہ جو میں نے نعمتیں دی ہیں نا اسے بار بار گنوانا. کون سی نعمت؟ ایک ابو طالب خدیجہ, ایک ابو طالب خدیجہ, ایک عالم ربانی آیت اللہ اسد حیدر ہاشمی.
आदमी का जुमला सुन लो, वो अपनी किताब में लिखते हैं, हमसे पूछा गया अबू तालिब कौन, क्या अबू तालिब अब्बास का पहला चेहरा, तवज्जो किया, अब्बास का पहला चेहरा, इस जुमले को जाके सोचिएगा, अब्बास का पहला चेहरा है अबू तालिब। उन्होंने आगे दलील लिख दी, मैं कोई जोर नहीं लगाऊंगा, वो कहते अब्बास का पहला चेहरा, पहला कौन है अबू तालिब। नहीं, अगर शक हो तो चलो किताब का हवाला देता हूं, असरारे अब्बासिया सफा नंबर 72, सतर नंबर 5, रिवायत दाहिनी तरफ, रिवायत दाहिनी तरफ, हजरत अली अपनी कमर में अपने बाबा अबू तालिब की महजब नामी तलवार लगाए। बोलिएगा बोलिएगा सरकार, महजब नामी तलवार, तलवार का नाम था महजब, माना क्या है, जो सामने आए वो जाए, खुदा के लिए तवज्जो किया होता, जो सामने आए वो जाए, इसका मतलब अबू तालिब के तलवार की भी ये खासियत थी कि जो आया वो बच ना पाया, बच ना पाया। देखिए, मुझे मालूम है कि भावनगर मौलाए कायनात की फजीलत बहुत अच्छे से सुनता है, मैंने आपके चेहरे को देख के पकड़ लिया था, लेकिन कमाल ये नहीं कि सिर्फ अली की फजीलत सुनो, मोहब्बत का कमाल ये है कि अली के बाबा की फजीलत भी सुनो, जिसने जमाने को अली पाल के दिया है, जमाने को अली पाल के दिया। आप जितना बोलेंगे आप इस लेवल पे सुनेंगे, मैं यहां जाके सुनाऊंगा, आप यहां आके सुनेंगे मैं और ऊपर हो जाऊंगा, क्योंकि अहले बैत की अता में कमी थोड़ी है। बखुदा सारे खतीब जमा हो जाए, कयामत तक अबू तालिब के फजाइल पढ़े, फजाइल खत्म नहीं होंगे, फजाइल खत्म नहीं हो सकते। फिक्रा सुनिएगा, क्या कीमती फिक्रा है, कि कमर में महजब नामी तलवार, ये सब लफ्ज के माना याद रखना मेरे बच्चों, लुत्फ आएगा जिंदगी में, जो आए वो जाए। क्या खूबसूरत फिक्रा है, जो आए वो सजाए, महजब नामी तलवार यूं लगाए हुए बैठे हुए तिलावत फरमा रहे हैं। इतने में 2 साल के अब्बास सामने से चलते हुए आए, 2 साल के अब्बास सामने से चलते हुए आए, अली ने कुरान बंद किया, अब्बास के चेहरे को देख के सूरह वशम्स पढ़ना शुरू किया। नहीं, खुदा के लिए तवज्जो किया होता, अब्बास के चेहरे को देख के सूरह वशम्स पढ़ना शुरू किया। सरकारे वफा 2 बरस की उम्र है, करीब आए, आके अपने बाबा के दाहिनी तरफ बैठ गए, दाहिनी तरफ बैठ गए। जो उर्दू थोड़ी भी समझ लेते हैं उनके लिए ये फिक्रा है, दाहिनी तरफ बैठे, बाबा की महजब नामी तलवार अली लगाए हुए थे, अब्बास ने तलवार के कब्जे पे कब्जा जमाया। बोला करो, हाँ बता दूं तुम्हें कि जनाबे सैयदा तुम्हारी शफात करेंगी ना, भाई कोई शक है, जोर से बोलो, बीबी शिफात करेंगी ना। लेकिन ये याद रखो, जब बीबी से मैदान महशर में पूछा जाएगा इन गुनहगारों की मुझ समेत शिफात करने के लिए लाई क्या हो, तो बीबी मुस्कुरा के कहेंगी इनकी शिफात के लिए तो अब्बास के 2 हाथ ही काफी है, 2 हाथ ही काफी है। सुनिएगा फिक्रा कितना कीमती है, यूं कब्जे पे कब्जा, ये जो तलवार का हत्था होता है ना उसे कब्जा कहते हैं, कब्जे पे कब्जा जमाया, और जमाने के बाद का बाबा इसका काम क्या है। नहीं, कभी कभी गौर कर लिया करे जुमलों पे, बाबा इसका काम क्या है, पहले तो पूछना चाहिए इसका नाम क्या है। अबू तालिब का पोता नाम नहीं पूछ रहा है, भाई नौजवानों जरा सा जागना, काम पूछ रहा है, क्या सुनो मेरे लाल, ये मेरे बाबा इमरान की तलवार है, जब तक मेरा बाबा जिंदा रहा
किसी ने मोहम्मद की तरफ आंख उठा के नहीं देखा। सरकारे वफा या आज मुझे रोक ले कि मैं जुमला पूरा ना करूं, या इनके जहनों को इतना ऊंचा कर दे कि अली का फितरा सुन और समझ सके। क्या ये मेरे बाबा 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 अबू तालिब की तलवार है, इमरान की तलवार है? जब तक ये मेरे बाबा के साथ रही और मेरा बाबा जिंदा रहा, किसी ने मोहम्मद की तरफ आंख उठा के नहीं देखा। अब्बास, आज से ये तलवार तुम्हारी है, जब तक तुम जिंदा रहो तुम्हारे मोहम्मद को। जब तक तुम जिंदा रहो तुम्हारे मोहम्मद की तरफ, तुम्हारे मोहम्मद की तरफ कोई आंख उठा के ना देखे। उस दिन से अबू तालिब की तलवार हो गई अब्बास। काश तवज्जो किया होता। अभी नहीं समझे अब्बास का पहला चेहरा। भाई लुत्फ तो यही है, मैं दाद तो जहां चाहूं ले लूं, इतना हुनर तो दिया है। लेकिन मजलिस का कमाल यह है कि वो सफे सुनो जो नहीं सुना है, उन सफात की तिलावत की जाए ना जो नहीं सुना। अभी तो मैंने अबू तालिब शुरू किया है, अबू तालिब जमीन पे आके अबू तालिब नहीं बना है। अबू तालिब जमीन पे आके, ये देखो मेरे पास एक किताब है, इस किताब का नाम क्या पता है? हजरत अबू तालिब। सवाल है ये, नबी थे या वसी? जवाब दूंगा मैं आपको, तसल्ली बख्श जवाब दूंगा कि कौन थे अबू तालिब। हम मिंबर पे बैठ के अबू तालिब के ईमान पे रोशनी डालते हैं, और हमारे शिया भी कहते हैं आज ईमान है अबू तालिब सुनाइए। मियां चराग ने भी कभी सूरज को रोशनी दी है? सुनिए कि रिवायत सुना रहा हूं आपको, ठीक है? खुदा की कसम इतनी कीमती रिवायत, जब खुदा ने दुनिया बनाई नहीं थी, कोई आया नहीं था, कोई आया नहीं था, न जमीन न जमान, न मकीन न मकान, बस यजदान और 14 का खानदान। न जमीन न जमान, न मकीन न मकान, बस यजदान और 14 का खानदान, दूसरा कोई था ही नहीं। उसके बाद इनके सदके में खुदा ने रूहें बनाई, जिस्म बनाए, फिर सारी रूहों को जमा किया, और जमा करने के बाद अबू तालिब की अजमत सुनने आए हो तो ये फिक्रा सुनना। जमा किया, जमा करने के बाद पूछा तमाम रूहों से, कोई है जो जमीन पे मेरा एक काम अंजाम दे? मेरा एक काम, मेरा एक काम। इतने ताज्जुब से मुझे क्यों देख रहे हो? खुदा ने कहा था तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। हुसैन ने खुदा का जिक्र कर दिया, अब खुदा की जिम्मेदारी है हुसैन का जिक्र करे, लेकिन वो खुद आके करेगा नहीं, इसलिए उसने तुम्हें चुना। तो तुम भी तो खुदा का एक काम कर रहे हो, तो अपने लिए ताज्जुब नहीं कर रहे हो? वहां पूछा कोई है जो जमीन पे जाके मेरा एक काम करे? सारी रूहें खामोश, माबूद तेरा काम बंदे करे? कहा कौन है जो जमीन पे मेरे मोहम्मद को पाले? खुदा के लिए बोलिएगा कौन है जो जमीन पे मेरे मोहम्मद को पाले? सब खामोश रहे, एक मर्तबा अबू तालिब का नूर आगे बढ़ा। भाई सुनिए खुदा के लिए, जो सुन चुके उसमें क्या मजा है? नए मोती रोलिए ना, अबू तालिब का नूर आगे बढ़ा। क्या महबूब, मैं तेरा ये काम करूंगा, तेरे मोहम्मद को पालूंगा। जैसे ये कहा फिर अबू तालिब मैं तुम्हें इनाम देता हूं। महबूब क्या इनाम देता है? क्या पहला इनाम जमीन पे तू मेरे मोहम्मद को पालेगा, कायनात तेरे अली का सदका खाएगी।
ताज्जुब अगर है तो चलो नहजुल बलागा पढ़ते हैं, मजा तो तभी है ना, आओ नहजुल बलागा पढ़ते हैं, चलते हैं नहजुल बलागा का मुतालिया करते हैं। खुतबा नंबर 2, अल्लाह अकबर, दूसरे खुतबे में ये जो तुम बंदों की मिसाल अहले बैत से दे देते हो ना, दूसरा खुतबा पढ़ो नहजुल बलागा का। अमीर कायनात मिंबर से कहते ला युकासो बियाल मोहम्मद मिन हाज़िहिल उम्मा अहद ला युसब्बा बिही मन जरत नेमतुहुम अलैहि अबदा। अली क्या कह रहे हैं सुनो, अली ने मिंबर से कहा ला युकासो बियाल मोहम्मद मिन हाज़िहिल उम्मा अहद। अली ने कहा खबरदार उम्मत में से किसी का गुमान हम आले मोहम्मद पे न करना। अली के बाद कोई दूसरा अली नहीं बन सकता भैया, याद रखना दूसरा अली बन ही नहीं सकता। तुम कहोगे क्यों नहीं बन सकता भाई, दूसरा अली बनने के लिए दूसरा काबा बनाना पड़ेगा, दूसरी फातिमा बुलानी पड़ेगी। दूसरा अली बन ही नहीं सकता। क्या है कलमा मौला का ला युकासो, आहिस्तगी से पढ़ता हूं ला युकासो, ला युकासो बेहाल मोहम्मद मिन हाज़िहिल उम्मा अहद। उम्मत में से किसी का कयास हम आले मोहम्मद पे ना करना। भावनगर वालों अगर इस जुमले का भाव दो तो फिर फिकरा पढ़ू। अली ने ये नहीं कहा कि हम 14 पे ना करना, अली ने कहा आले मोहम्मद पे ना करना। अब आले मोहम्मद में कौन है, अली अकबर पे ना करना, अब्बास पे ना करना, ऑन पे ना करना, मोहम्मद पे ना करना, कासिम पे ना करना, असगर पे ना करना, अब्दुल अजीम हसनी पे ना करना, शाह चराग पे ना करना, सैयद मोहम्मद पे ना करना। अइम्मा की जितनी औलाद है उनमें से किसी को तुम अपने से ना मिलाना, हम और हैं तुम और हो। अब आगे अली बगैर दलील के बात तो नहीं करते, आगे दलील दी, कहते ला जो सबा बहिम तुम हमारी बराबरी कैसे कर सकते हो। देखो अगर ठंडक उतरे तो बोलना, इसलिए कि मैं हमेशा कहता हूं दिल में बात उतरे तो बोलो, दिल से उतरे तो ना बोलो। इसलिए कि अली की मवद्दत, अली की मवद्दत, इधर देखना, अली की मवद्दत खुदा ने दिल, मेरी आंख बड़ी तेज है पता है क्यों, महीने में एक बार खाके शिफा जरूर लगाता हूं। और हुक्म शरीयत का यह है कि जो आंखों में खाके शिफा लगाएगा उसके आंखों का नूर कभी खत्म नहीं होगा। यही तो हुसैन का कमाल है कि हुसैन की खाक भी नूर देती है। और मेरी बातों पे भरोसा ना हो, आयतुल्लाह बुरुजर्दी की हिस्ट्री उठा के देख लेना, इनके आंखों की रोशनी चली गई थी। एक दिन इनके कान में आवाज आई कि कुछ लोग मातम करके जा रहे हैं, मातम करते हुए जा रहे हैं। उन्होंने पलट के कहा अपने शागिर्दों से कौन जा रहे हैं, क्या हुसैन के मातमदार, क्या मुझे उनके पास ले चलो। उनके पास लेके गए, अदादारों ने जूतियां उतारी थी, उन्होंने झाड़ थाड़ के अदादारों के जूती की खाक आंख में लगाई। फिर कहते पूरी जिंदगी कभी रोशनी कुछ लोगों को इस बात का भी शिकवा है कि यह मजलिस लाइव क्यों नहीं चल रही और 2 बजे क्यों दिखाई जा रही है। देखिए कुछ चीजें हमारे मजहब में आसानी के तहत दाखिल हो गई और वो आजादारी को नुकसान पहुंचा रही है। इसलिए कि नहीं कि ये कमेटी ने बंद किया, मैं हर जगह कहता हूं मजलिस लोग घर पे बैठ के लाइव सुन रहे हैं। देखिए जो बीमार है वो एक अलग मसला है, लेकिन बीमार को चाहिए कि बच्चों के साथ आए। नहीं जो नहीं बोले वो क्यों नहीं बोले, क्या तुमने अपने मौला की हदीस नहीं सुनी, मौला ने फरमाया जिक्रोना शिफाउन लेना शामिल बाके, हमारा जिक्र लाइलाज बीमारियों की दवा है।
दवा है, लाइलाज, जिक्र ना शिफाऊं, हमारा जिक्र शिफा है। तो फिर बीमारी घर बैठ के दूर नहीं होगी। आज तवज्जो किया होता। चलो एक और हदीस सुना देता हूं। रसूल फरमाते हैं, मन जलसा मजलिसन औ तज़क्करा औ ख़दमिन अज़ा। रसूल फरमाते हैं, जो मजलिस में आके बैठे, घर बैठ के ना सुने। भाई लफ्ज़ क्या है, जलसा मजलिसन, मजलिस में आके बैठे, औ तज़क्करा, और जो सुने वो घर जाके सुनाए। जो माएं अपने बच्चों को भेजती है वो वापस वो सबक सुना करे जो उन्होंने मजलिस में सुना है। सुना है क्यों? क्योंकि ये तो अच्छी तरीके से जानते हो कि फातिमा मगरिब की बात मशरिक में सुन सकती थी, फिर भी जब हसन वापस आते थे तो पूछती थी, बेटा ये बताओ नाना ने क्या सुनाया। पूछती थी या नहीं, यानी माओं को दर्श दे रही थी कि सिर्फ मजलिस भेजना काम नहीं है, जो मजलिस से सुन के आओ वो सुनाओ। आगे जलसा मजलिसन, ये याद रखिएगा, जो मजलिस में आके बैठे। कुछ लोग बाहर खड़े भी रहते हैं, ये याद रखिए, मैदान महशर में भी वो वेटिंग में रहेंगे। पक्की बात बता रहा हूं, इसलिए कि तुम इस फर्शे अज़ा की अहमियत नहीं समझते। मैंने किसी मजलिस में तकरीबन 1.25 घंटे सिर्फ फर्शे अज़ा की अहमियत बताई थी कि ये अहमियत क्या है। तख्ते सुलेमान मंगा लो, उसे वो शरफ हासिल नहीं जो फर्शे अज़ा, वो भी फटे हुए फर्शे अदा की है। क्यों? क्योंकि जरूरी नहीं कि तख्ते सुलेमान पे फातिमा बैठे, लेकिन ये जरूरी है कि फर्शे अदा पे सैयदा, ये जरूरी है। कभी कभी जिंदगी ने साथ दिया तो तकरीबन 125 किताबें हैं मेरे पास सिर्फ अजादारी के ऊपर। सुनाऊंगा कि क्या है अजादारी। एक मजलिस में आके बैठे, कौन कह रहा है? मोहम्मद अरबी, जिनके लिए सूरह नजम ने कहा, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, जिसके जबान पे वही का पहरा है, वो कुछ बोलता ही नहीं मगर वही बोलती है जो वही बोलती है। मोहम्मद कुछ नहीं बोलता मगर वही बोलता है जो वही बोलती है। वो कह रहा, मन जला समझ ले सर, औ तज़क्कर औ ख़तम अहली लज़ा। खुदा की कसम, क्या हदीस है, 40 मरतन अलल अर्श सारन मा अली जी, जो एक बार मजलिस हुसैन में आके बैठे। मोहम्मद कहते हैं, या मजलिस घर जाके सुनाए या आज़ादारों की खिदमत करे, उसने 40 मरतबा अर्श पे मेरी ज़ियारत की अली के साथ। मैं तो तुम्हें एक एक फजीलत बता दूंगा। अजाए हुसैन में पानी पिलाने की फजीलत अलग, जिसे दुनिया शौक से लाती है ना, जमजम। भाई जमजम के माना ही है रुक रुक, फिर इसे चलाया किसने? जिसके माना ही है रुक रुक, जमजम के माना है रुक, चूंकि जमजम इस्माइल के बहुत जमाने बाद गायब हो गया था, इसे भी अबू तालिब के घराने ने ढूंढा है। ये तो आप सुनते रहते हैं, इसमें मजा क्या है, जो नहीं सुना वो सुनाता हूं। इस्माइल एड़ी रगड़ रहा था ना, तुम कहते हो ये इस्माइल का मौजदा, एड़ी रगड़ के चश्मा जारी कर दिया। इस्माइल का मौजदा नहीं है, जब इस्माइल की अम्मा सफा और मरवा के बीच चक्कर लगा के थक गई ना और पानी नहीं मिला, बेटे की जान नबो तक आ गई, तो उसने रिदा को उठा के कहा, इलाही ए मेरे अल्लाह, तुझे हुसैन की
चश्मा नामे हुसैन पे जारी हुआ। ये चश्मा नामे हुसैन पे जारी हुआ, वास्ता दिया था मेरे अल्लाह तुझे हुसैन की प्यास का वास्ता, तब ये चश्मा जारी हुआ। तो भाई साहब सिर्फ इस्माइल ने एड़ी रगड़ रहे थे, अगर एड़ी रगड़ने से चश्मा जारी हो जाता तो बहुत पहले हो चुका होता। ये सात मर्तबा इधर और उधर के चक्कर न लगते। भाई काश तवज्जो किया होता, इसीलिए किताब का एक जुमला सुना दे रहा हूं, सुन लो, जैसे कबूल करना हो कबूल करना। बीबी ने वसीयत किया था, किताब अकीले बनी हाशिम के अंदर ये फिक्रा लिखा हुआ है, बीबी सैयदा ने वसीयत किया था, या अली कभी फदक अगर वापस मिले तो जितना हुसैन को दीजिएगा, हसन को दीजिएगा, उतना ही अब्बास को दीजिएगा। जितना हसन हुसैन को दीजिएगा उतने ही अब्बास को दीजिएगा। ये मीरास देना बता रहा है कि सिर्फ बेटा होना नहीं है, बेटा है। तो जब अली का वक्त आखिर आया ना, वक्त आखिर राज की बात है, क्या बेटा फदक तो वापस मिला नहीं, लेकिन चूंकि तेरी मां ने वसीयत की थी, नहीं अगर बात पहली बार सुना हो तो बोल देना, तेरी मां ने वसीयत की थी, इसलिए तेरी मां का एक महर पानी भी है, आज से अली तुझे उसका हाकिम बनाता है। इसीलिए हजरत अब्बास का एक लकब है सैयदिल मां, पानी का सरदार, पानी का मालिक। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि अगर कभी बयाबान में फंस जाओ, पानी ना मिले, तो खिजर से मांगो, और खिजर को आने में देर हो तो अब्बास से मांगो। बड़ी फजीलत है। तो अबू तालिब अब्बास का पहला चेहरा है। आज दिल चाह रहा है कि दोनों की एक एक फजीलत पढ़ो। तो वहां उसने जमा किया, कहा कोई है कहा मैं पालूंगा, कहा इनाम ये दूंगा, इनाम ये दूंगा, इनाम ये दूंगा कि तू मोहम्मद को खिलाएगा, फिर सारी दुनिया अली का सदका खाएगी, अली का सदका खाएगी, सदका खाएगी। और यही दलील तो अली ने दी है कि लाजो सबब मन चरत नेमतो मलाई है आबदा, वो हमारी बराबरी कैसे कर सकता है जो हमारा सदका खा रहा है, वो हमारी बराबरी कैसे कर सकता है, हम दीन के सुतून हैं, अहले बैत दीन के सुतून हैं, इन्हें हटा दोगे तो दीन गिर जाएगा, इन्हें हटा दोगे तो दीन गिर जाएगा, कोई काम वाम आने वाला नहीं है, ना दुनिया में ना आखिरत में ना कब्र के अंदर। यहाँ अली की फजीलत पे बोला करो, ताकि जब कब्र में कुछ बोल ना सको तो अली तुम्हारे लिए बोले। अली के अलावा कोई बचाने बचाने वाला है नहीं, ये पक्की बात, गांठ बांध लो, हाँ गिरा बांध लो, अली के अलावा कोई इमदाद नहीं करेगा। अली नबियों की भी इमदाद करता है, अली वलियों की भी इमदाद करता है, अली तुम्हारी भी इमदाद करेगा। हाँ बस जरा खुश होके इसके घराने की फजीलत सुन लो तवज्जो के साथ। तो क्या पहला इनाम तो ये दूंगा कि तू मोहम्मद को खिलाएगा, कायनात को तेरे बेटे का सदका खिलाऊंगा। का माबूद दूसरा इनाम, का मेरा घर तेरा हो जाएगा। अच्छा मफाती खोलना, आखिरी इमाम की जियारत है, पता है उसमें एक टुकड़ा है, पता है उस पे सलाम, जो हिजाब के नीचे पलता रहा,
अब आप तक बात नहीं पहुंची तो उसमें शाहिद रिजवी का कसूर नहीं, उस पे सलाम जो हिजाब के नीचे पलता रहा आखिरी इमाम की जियारत में, तहता हिजाब के नीचे पलता रहा, ये भी इनाम में दिया था खुदा ने। जाओ, तारीख की छोटी किताब का हवाला दे रहा हूं, नुकुश इस्मत जीशान हैदर जवादी ने लिखी है, उसमें इमाम जमाना का हिस्सा पढ़ लेना। उसमें लिखा हुआ कि जब मेरा आखिरी इमाम पैदा हुआ, थोड़ी देर बाद एक सफेद रंग की शय मौला को झूले से उठा दे गई, पूरे घर में भगदड़ मच गई, क्या आखिरी इमाम गए तो कहां गए, लोग भागे हुए हसन अस्करी के पास आए, मौला बच्चा कहां गया, मौला ने मुस्कुरा के कहा जहां से आया था। जहां से आया था, फिर इमाम का ज्यादातर बचपना वहां गुजरा। काश तवज्जो किया होता, ये इनाम भी अबू तालिब को वही मिला था कि तुम मोहम्मद को पालोगे और तेरे खून का आखिरी मोहम्मद मैं पालूंगा। आखिरी आखिरी कतरा मैं पालूंगा, इसीलिए हजरत की परवरिश वहां हुई है ज्यादा। हर रोज सफेद रंग का नूर लेके चला जाता था। कभी अहले बैत की जियारतों को पढ़िए, फजीलतें छुपी हुई हैं, अजीम फजीलतें हैं जियारतों में। कभी जियारत अमीनुल्लाह पढ़िए, कभी रजब वाली जियारत पढ़िए, कभी शाबान वाली मुनाजात पढ़िए, कभी जियारत मुतलका पढ़िए, कभी जियारत वारसा पढ़िए, हर जगह फजीलत अहले बैत है, हर जगह फजीलत अहले बैत है। अबू तालिब की जियारत पढ़ लीजिए, अबू तालिब की जियारत पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा। दुनिया कहती है नौज बिल्लाह मिन ज़ालिक के ईमान पे दलील दीजिए, अच्छा बताइए अबू तालिब के ईमान पे हम दलील दे तो क्या दे, कोई दलील है अबू तालिब के शायान शान, आप बताएं। अगर दिन में भावनगर में 12 या 1 बजे 2 बजे मैं मौलवी होके चिराग लेके निकलूं तो पूरा भावनगर अजादारे हुसैन कमेटी को कहेगा किसे बुला लिया भाई, इसका दिमागी तवाजुन ही ठीक नहीं है, दिन में चिराग लेके निकला है। तो अबू तालिब के ईमान पे हम जैसा अगर कलाम करे तो ये ऐसे ही है जैसे सूरज को चिराग दिखाना। अरे बात करनी है तो अबू तालिब के मनसब पे कीजिए ना, अबू तालिब की शान पे कीजिए कि जो सूरे में अबू तालिब का तज़किरा है उसकी शान छठे इमाम ने ये बताई है कि अगर तालिब इल्म पढ़ेगा तो मेमोरी मजबूत हो जाएगी। काश तवज्जो किया होता। इसकी तीसरी और चौथी फजीलत यह है, छठे इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई सूरह जुहा पढ़ेगा रिस्क का बंद दरवाजा खुल जाएगा। कोई बात, मुझे बखुदा बड़े मजबूत कलेजे का खतीब है, आपकी खामोशी मेरे इरादे को हिला नहीं सकती है, इसलिए कि अली का जिक्र इसके लिए थोड़ी है कि सारा मजमा बोले। ये तो पहले ही दिन रसूल ने अम्मार से कह दिया था, ए अम्मार अगर सारी कायनात एक रास्ते पे जमा हो जाए और तुम्हारा अली किसी रास्ते पे अकेला खड़ा हो तो अली के साथ है, मजमे के साथ नहीं है, अली के साथ है। खुदा की कसम, आप अपना नुकसान कर रहे हैं, मैं तो किताबें चाटता ही आपके लिए हूं। कुछ लोगों ने कहा सरकार पहली बार सुना कि इमाम हुसैन की हुकूमत रजत में 40,000 साल होगी, नहीं अभी मैंने पूरा सुनाया ही कहा, देखो ये किताब है रजत, और मोहम्मद ने फरमाया जिसका ईमान रजत पे ना हो उसका ईमान मुकम्मल नहीं। भाई
कमाल इसमें नहीं है, इसके सफा नंबर 219 से सुनाने लगा हूं। अब मुझे देखना है कौन कौन अली का नमक खा के अली के सामने दुम हिलाता है। इसलिए कि दो मिजाज के लोग तो पड़े हुए हैं ना, एक अली का खा के अली पे गुर्रा रहे, जबकि खुदा की कसम क्यू टीवी पे भी एक रबी अव्वल से इतनी बड़ी दाढ़ी वाले पढ़ना शुरू कर देते हैं, तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा। अच्छा ये नात भी बड़ी अजीब अजीब है, जब से इन्होंने अबू तालिब से रिश्ता तोड़ा है नात कहने का सलीका ही खत्म हो गया, क्योंकि कायनात में पहली नात ही अबू तालिब ने कही है। कुछ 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 नात के मिसरे सुना दूं, दो मिसरे ये सुनाए, तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, बल्कि लहजा अगर पकड़ लेते हो तो सुनाता हूँ, तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। दूसरी नात पढ़ते हैं, इतनी बड़ी दाढ़ी, अच्छी खासी मोच, मर्दों वाला चेहरा, पढ़ते हैं क्या बिसरा पता है, जाऊंगी बन के जोगन सरकार की गली में। अरे भाई एक बार आईना देख लो पढ़ने से पहले, तुम जोगन नहीं हो जोगी हो। तो खुदा की कसम झूम झूम के, और सारे पढ़ते हैं QR पे, इसके क्यू टीवी पे, ARY पे, सब पे पढ़ा जाता है कि तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। चलो 1400 साल बाद तुम्हारे पास इतनी अकल तो आई कि तुमने कह दिया कि जिसका खाओ उसी के गीत गाओ, तो जाके मोहम्मद से भी तो पूछो 16 बरस किसका खाते रहे। जूम करना हो तो कर लीजिएगा, लेकिन मेरे हिस्से की दाद कजा नहीं होनी चाहिए। हाँ दाद मेरा हक है, मैं शिया मजहब पे हूँ, शिया मजहब के मसले की किताब में लिखा है मजदूर का पसीना सूखने से पहले मजदूरी दे दो। मैं इस घराने का नौकर हूँ, मजदूर हूँ। ये किताब उठाया हुआ यहाँ दिखा रहा हूँ, तुम तो इसी पे ताजुब, ये जो अंडरलाइन है ना यहाँ लिखा है, तुम इसी पे ताजुब कर रहे हो कि 40,000 साल हुसैन की हुकूमत होगी। अरे सुनो यहाँ लिखा उससे पहले 44,000 साल अली की हुकूमत होगी।
कभी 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 सलमान के साथ, कभी अबू जर के साथ, कभी मिल्दाद के साथ, कभी अम्मार के साथ, कभी अबू सईद खुदरी के साथ, कभी अबू दरदा के साथ, कभी मीसम के साथ, कभी कंबर के साथ, कभी अश्तर के साथ, कभी अश्तर के साथ, कभी हुज़ैफ़ा यमान के साथ, कभी अबू बसीर के साथ, कभी हैसम के साथ। किस किस का साथ तुम्हें मिलेगा? सलमान के साथ तुम बैठोगे यार, खुश हुआ करो। इसलिए कि जो बंदा अहले बैत की फजीलत पे खुश नहीं होता, उसकी जिंदगी में खुशी नहीं आती है, खुशी नहीं आती है। ये जनाब सलमान का क्या कायदा था बताऊं तुम्हें? किताब का नाम है अल जवाहिर, उसके अंदर लिखा है कि सलमान जब भी अली की फजीलत सुनते थे तड़प के खड़े हो जाते थे, तड़प के खड़े हो जाते थे। सलमान जाग रहे हो ना, तो फिकरा सुनना। तुमने तो शायद ये फिकरा सुन भी रखा है। जवाहिर में लिखा है, हवाला वहां नहीं दिया था, हवाला यहां दे रहा हूं। जवाहिर में लिखा है कि सलमान तड़प के खड़े हो जाते थे। एक मुनाफिक ने पूछा, सलमान चक्कर क्या है, अली की फजीलत पे बार बार खड़े हो जाते हो? मुस्कुरा के सलमान ने झिड़की दी, क्या सुन, गर्म खून बैठने ही नहीं देता। तो अभी तो एक जुमला सुनाया मैंने, सफा नंबर 219 से क्या लिखा, 44,000 साल। मेरे अमीर, मेरी सरकार, ए गालिब अला कुल्ले गालिब, ए मतलूब अला कुल्ले तालिब, ए फातिमा के शौहर, ए अबू तालिब के बेटे, ए खदीजा के दामाद, मैं जुमले का सवाब इनके ही हवाले कर रहा हूँ। किताब में लिखा है, आंखें बंद कर ली, गाजी का परचम पकड़ के कह रहा हूँ, 44,000 साल अली की हुकूमतों की अगर लगे तोहफा है तो फिर कबूल करना। 44,000 साल अली की हुकूमतों की, जिसमें से 40 साल कातिले फातिमा पे लानत हो। किताब का नाम ही इरफान अबू तालिब है। इसमें से एक फिकरा कहने लगा हूं, तुम्हारे मौला के पास इसी किसी ने आके कहा, मेरे मौला ये बताइए, मैंने सुना है अबू तालिब काफिर थे। इमाम ने कहा, जिससे सुना वो काफिर था। इतना सा भी शक नहीं करना। ईरान में अब्दुल अजीम हसनी की कब्र है ना, ये हसनी भी है, हुसैनी भी है। इन्होंने 8वें इमाम को ख़त लिखा, इस किताब में वो ख़त मौजूद है। मौला रजा, मैंने सुना है लोग कहते हैं कि अबू तालिब काफिर थे, जहन्नम में जाएंगे। इमाम ने पलट के उसी ख़त में जवाब दिया, याद रखो, जो ये अकीदा रखेगा वो जहन्नमी है। तुम्हारे अली ने क्या कहा था बताए? मैदान जंग में अली तलवार पे साइकिल कर रहे थे कि किसी ने कहा, या अली आपका बाबा काफिर है? अली ने पलट के कहा, अपने बाप की फिक्र कर, मेरी छोड़ दे। दिल मौला, दिल मौला, दिल मौला, दिल मौला।
देखो अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा करे तुम सब आखिरी इमाम के सिपाही बन जाओ। यही दुआ दे सकता हूँ मैं तुम्हें मिंबर से, इससे बड़ी दुआ नहीं। लेकिन पहले जाके दुनिया में जो सिपाही बनते हैं ना, उनके ऊपर लिखी गई किताब पढ़ लो, सुस्त आदमी सिपाही नहीं बनता। ज्यादा सोने वाला सिपाही नहीं बन सकता है। बेमौत मारा जाएगा, गरीब बना भी दिया जाए तो बेमौत मारा जाएगा। रहे रहे खो जाने वाला, बैठे यहां हैं। खुदा की कसम कुछ लोग अहले बैत की फजीलत ऐसे सुनते हैं जैसे इल्म के खालाजाद भाई हो। पूरी फजीलत गुजर जाएगी। देखिए यकीनन चुप रहना बहुत अच्छी बात है, मैं मेंबर से कह रहा हूं, सरकार के अलम को पकड़ के कह रहा हूं, चुप रहना अच्छी बात है। मासूम ने फरमाया गुनाह की 70 किस्में जबान से होती है। हजरत सलमान से एक लंबे कद के पस्त आदमी ने पूछ लिया, सलमान कितना बोलना चाहिए, कितना चुप रहना चाहिए? सलमान ने कहा गुनाह की 70 किस्में जबान से होती है, इंसान को सारी जिंदगी चुप रहना चाहिए। अभी सलमान कह ही रहे थे कि सामने से अली गुजरे, सलमान ने कहा मगर बात अली की हो। हजार साल अली की हुकूमत होगी, उसके बाद 40,000 साल हुसैन की होगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक जुमला पढ़ देता हूँ, रौजतुल मजलूमीन में लिखा है, एक हदीस निगाहों के सामने से गुजरी, तबीयत खुश हो गई, रात की नींद उड़ गई। अल्लाह की कसम मेरे भाई को फ़ोन करके पूछना, छोटे भाई को हाथ में रौज़तुल मज़लूमीन किताब थी, और मैं घर में यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, यहाँ से वहाँ, 3 बज रहे थे रात के, आँख खुली मेरे छोटे भाई की, भाई जान क्या हो गया है? मैंने कहा कुछ हुआ नहीं, कुछ मिल गया है। गंभीर बन के अहले बैत के फजाइल ना सुना करो, सलमान मिजाज बन के सुना करो। मैंने कहा कुछ मिल गया है मेरे करीब आए, भाई क्या मिला है? कहा पहले का, मैंने कहा 7 बार दुरूद भेजो फिर सुनाता हूँ। जब उसने दुरूद भेज लिया, मैंने कहा देखो किताब में लिखा है कि जिस इमाम ने जहाँ जाने की ख्वाहिश की होगी रजत में, उस इमाम को वही भेजा जाएगा। मेरे हुसैन तेरा शुक्रिया, तूने किसी जगह जाने की ख्वाहिश नहीं की, क्या मुझे हिंद जाना है? जिस इमाम ने जहां जाने की ख्वाहिश की होगी रजात में, उसे वहीं भेजा जाएगा। सर उठाओ, वहीं भेजा जाएगा। तो हुसैन ने कहा मुझे हिंद जाना है। भाई पीछे वालों जरा बोलो मुझे हिंद जाना है। तो फिर शाहिद रिद्वी को गरीबान जाग करके यह जुमला पढ़ लेने दो, भावनगर वालों जहां सरदार जाए तो तयशुदा है ना कि जहां सरदार जाएगा। अब आहिस्तगी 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 जीते रहो, मौला तुम्हें सलामत रखे। आहिस्तगी से एक जुमला पढ़ रहा हूं, जहां सरदार जाएगा वही अलमदार जाएगा, और जहां अलमदार जाएगा वही लश्करे जर्रार जाएगा। नहीं पता जो चुप है वो क्यों चुप है, ये भी नहीं मालूम, लेकिन फिर
ये तो ज़ैनब ने अली से कह दिया था, जहां हुसैन जाएगा। जहां हुसैन जाएगा, वो मेरा ही निकाला हुआ जुमला है जो अक्सर मिंबर से पढ़ा जाता है, आज मुझसे भी सुन लीजिए। अगर चाहते हो कि तुम्हारी बेटियां तलाक से बचे तो उनके मेहर में करबला की जियारत रखो। अगर चाहते हो तुम्हारी बेटियां तलाक से बचे तो उनके मेहर में जियारत करबला रखो। शाहिद रिजवी दलील तो देते जाओ किताब के साथ, किताब का नाम अकीला बनी हाशिम, उसमें यह लिखा हुआ है कि मौलाए कायनात आए ज़ैनब के पास, का ज़ैनब तुम्हारे मेहर क्या करार दूं, का मैं अबू तुराब की बेटी हूँ, अमीरुल मोमिनीन की बेटी हूँ, कायनात के सरदार की बेटी हूँ। जो और लड़कियों का मेहर होता है वो ज़ैनब का नहीं होगा, का फिर क्या रखूं, का हुसैन के चेहरे की जियारत। अगर ज़ैनब की मेहर हुसैन के चेहरे की जियारत हो सकती है तो हमारी बेटियों और बहनों की मेहर करबलाए मोहल्ला की जियारत क्यों नहीं हो सकती। सोचो क्या खूबसूरत माहौल होगा जब ज़ौजा की पेशानी दरे नजफ पे होगी। यार ये तो वसाइलु शिया में लिखा है, आंखें फाड़ के इस हदीस को सुनो। शेख हुर्रे आमली ने अपनी किताब में लिखा है कि अपने बच्चे को पहली गजा फुरात का पानी और खाके करबला दो। तुम्हारे मौला से पूछा गया क्यों, क्या सारी दुनिया पे ईमान हो सकती है, ये ईमान पे रहेगा। तहन्नु औलादकुम बितुर्बतिल हुसैन, अपने बच्चे को खाके शिफा। लेकिन कभी अगर इस पर बहस की तो फिर बताऊंगा कि खाके शिफा हम लोग जाते हैं ले आते हैं। इंसाफ से बताइए, मैं भावनगर आया, किसी ने मुझे घर पे बुलाया खाना खाने के लिए, और मैं खाने के बाद प्लेट भी बैग में रख लूँ, दुनिया कहेगी ना क़िबला खाने की इजाज़त थी। देखिए मैं दावत रखने के लिए नहीं कह रहा हूँ, डरिए मत, मिसाल दे रहा हूं, प्लेट रखने की इजाजत, करबला तुम्हें जाने की इजाजत है, मिट्टी लाने की नहीं है, क्योंकि करबला किसी की जागीर है और जागीरदार का नाम अली अकबर है। ये करबला की जमीन जो है बाकी है ना सरकारे अली अकबर के नाम, केवाले में जो नाम है अली अकबर का है, तोहफे में दी है बनु असद वाले को, लेकिन शर्तों के साथ। इसीलिए कामिल ज़ियारात में लिखा है कि जब खाके शफा उठाओ तो उससे पहले ये दुआ पढ़ लो ताकि अली अकबर इजाजत दे दें। चोरी की चीजें लेके आओगे तो शफा कहाँ से मिलेगी। अभी तक जो ले आए नहीं मालूम था, कोई मसला नहीं, लेकिन देखो जब कोई जगह जाते हो तो वहां के बारे में पहले पता कर दो। करबला जाओ तो पहले करबला की मारिफत पैदा करो। करबला घूमने की जगह थोड़ी है भाई, क्या शरफ तुम्हें मिलता है पता है। कामिल ज़ियारात में यह लिखा है, इमाम की हदीस मैंने इन आंखों से पढ़ी, रोशनी चली जाए अगर गलत पढ़ूं, यही कहा इमाम ने कि रोजे अरफा यानी हज वाले दिन अल्लाह हाजियों से पहले करबलाई को देखता है। मौला से पूछा गया, मौला हाजियों से पहले करबला वालों को देखता है, इमाम ने कहा हाँ, क्योंकि हाजियों में हलाल ज़ादे भी है हराम ज़ादे भी है, लेकिन करबला वही जाएगा। समय की मैंने बात, ये मरहला क्या है, किसी छोटी जमीन का नाम है, जाओ तलाश कर लो, कायनात में वाहिद जमीन है जिसकी जियारत लिखी है। हमेशा जियारत होती है जो कब्र में सो रहा है उसकी, लेकिन इस जमीन की भी जियारत है। पहला फिक्रा
तुम जैसे चाहो सुनो, ऐ अल्लाह की जमीन तुझ पे सलाम। नहीं हुसैनियो जरा सर उठाओ, मैं तो हूँ नशे में इस फिक्रे को पढ़ के, पता नहीं तुम पे तारी हुआ या नहीं। ऐ अल्लाह की जमीन तुझ पे सलाम, कमाल है खरीदी हुसैन ने हुई अल्लाह की। छेड़ा करो पढ़ने वालों को ताकि राज निकले। ऐ अल्लाह की जमीन तुझ पे सलाम, खरीदा हुसैन ने, दे खुदा को दिया। फिर खुदा किसी का उधार तो रखता नहीं भाई। जाओ देखो ना, खुदा की कसम किताबें भरी पड़ी हैं, मैं तो नहीं कह रहा हूँ ना, पलट के खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम, जब हुसैन की जमीन ले ली ना तो कहा जा हुसैन मैंने भी एक कमाल कर ही देना है। आज से मोहल्ला सिर्फ दो होंगे, या अर्श मोहल्ला या करबला है। इस जमीन की जियारत, इस जमीन की मारिफत हासिल करो। कमाल ये नहीं कि इमाम तक पहुंच जाओ, कमाल ये है कि इमाम की मारिफत हासिल करो। और जरूरी नहीं मियां कि मारिफत आंख वालों को मिले। अबू बसीर पैदाइशी अंधे, नाम है अबू बसीर देखने वालों का अब्बा। ये है अबू बसीर, मौला की 20,000 हदीसें याद हैं बगैर आंख के, इतना शार्प माइंड था। और इसी पे लोग ताज्जुब कर रहे हैं, जाबिर जौफी को 70,000 हदीसें अली की याद थी। कितनी? 70,000। और ऐसे बहुत से चाहने वाले हैं। तुमसे चार फजीलत हजम नहीं होती। ये कहां से पढ़ दिया, ये कहां से पढ़ दिया? हम तो 70 साल के हो गए, आज तक नहीं सुना। मियां 70 क्या, 70,000 में भी अली के फजाइल सिमटते नहीं आए। इनके अब्बा के बारे में मैंने वाकया पढ़ा खुद अपनी आंखों से, कि शाम से वापस आ रहे थे, जो तिजारती दस्ता था वो प्यास से मरा जा रहा था। सब ने कहा अबू तालिब हम मरे, अबू तालिब के होते हुए आज तवज्जो किया होता, सबने कहा अबू तालिब हम मरे, का मेरे होते हुए, का प्यास लगी है, पानी नहीं है, जान लबों को आ गई है। तो ये रावी जो है इसके सलमान है, क्योंकि सलमान से एक शख्स बयान कर रहा था अबू तालिब के बारे में, बस अबू तालिब ने नैजा निकाला, अपने घोड़े के पैर के पास मारा, ताजा चश्मा जारी हुआ। अब बयान करने वाला जो बयान करता है, कहता हम दो अलग अलग मिजाज के लोग थे, हम पानी पीते पीते चश्मे से सोच रहे थे कि काश शरबत मिलता, अब जो घूंट मारी तो शरबत। ये घराना देखो, एक पक्की और सच्ची और अच्छी बात बताऊं, देखो मेरा काम है, अगली बार बुलाओ ना बुलाओ हक पढ़ूंगा, चला जाऊंगा। इसलिए कि अली की फजीलत इसलिए नहीं पढ़ता कि कोई बैठ के सुने, अली की फजीलत पढ़ के अपने कंधे को थपथपाता हूं, जीते रहो। खुदा की कसम कभी कभी तो फजीलत पढ़ के यूं थपथपा के कहता हूं, शाहिद खुदा का शुक्र अदा कर, तेरी अम्मा शरीफ है। इसलिए कि ये माँ की शराफत से मिलता है। जब सारा जमाना मुखालिफ हो जाएगा मैं अली छोड़ दूंगा? बिल्कुल नहीं। लेकिन ये भी याद रखना, अली की सारी फजीलत पढ़ूंगा कभी अल्लाह नहीं मानूंगा। इसलिए जो अली को अल्लाह सोचे माने जाने काफिर है, और जो अली को अपने जैसा माने वो डबल काफिर है। डबल काफिर। जहां अली ने रोक दिया वहां रुक जाओ। मैं तो तुम्हें वो फजीलत है सरकार अबू तालिब की इससे सुना दूं। पता है ये किताब है दीवाने अबू तालिब, इसका मुतालिया कर रहा था अभी तक, जो मैंने निकाला है 100 आयतें अबू तालिब ने अपने शेर में पहले लिखा है, खुदा ने बाद में भेजा। 100 आयतें अबू तालिब ने अपने शेर में पहले लिख दिया है।
खुदा ने कोई तब्दीली भी ना की। तुम्हें पता है सूरह तब्बत यदा जहां से शुरू है, तब्बत यदा अबिल्लह, ये अबू तालिब ने इस शेर में लिखा है। और खुदा ने कहा अबू तालिब तूने कह दिया तो अब बदलेगा नहीं। अगर बहस करनी ईमान पे क्यों बहस करते हो भाई? चलो आ मैं तुम्हें बताता हूँ हदीस, तो ये सुनिए बस, आखिरी बात ये सुनी है ना हदीस में कि ज़मीन कभी भी हुज्जत से खाली नहीं होगी, अगर हुई तो ज़मीन अपनी आबादियों समेत ख़त्म हो जाएगी। तो बताओ जब ईसा आसमान पे चले गए, मोहम्मद आए नहीं, तो हुज्जत है कौन? पीछे वालों बताओ हुज्जत है कौन? मैं ईमान उमान पे दलील नहीं दूंगा, इसलिए कि अबू तालिब कुल्ले ईमान का भी अब्बा है, कुल्ले ईमान का बाप है अबू तालिब, उसके ईमान पे दलील दूं। तो हुआ क्या, जल्दी से बताने लगा हूं, मोहम्मद का रिश्ता तय हुआ खदीजा के साथ। खदीजा वो बीवी है जिसके घर रसूल बारात लेके गए, बकिया सब तो आप बेहतर जानते हैं। एक है खदीजा जिसके घर बारात लेके गए हैं। बारात भी कैसे चली, बनु हाशिम की बरहना तलवार, पूरी एक मजलिस चाहिए सिर्फ मोहम्मद के बारात के लिए, बरहना तलवार लिए हुए कि इतने में मोहम्मद की जगह अबू लहब यूं उचक के बैठ गया। खदीजा ने जो कुर्सी रखी थी ना वहाँ पे बैठ गया हजरत अबू तालिब, अब्बास का पहला चेहरा। अब तुमने हकी जुमले का अदा किया है, अब्बास का पहला चेहरा। यूं आगे बढ़ा, अबू लहब को कमर के पटके से पकड़ा और जमीन पे पटका, तलवार निकाली, हमजा ने पकड़ा, भाई अभी छोड़ दीजिए, कि हमजा छोड़ दो, मैं इसे अभी कत्ल करके मोहम्मद का सदका। जुमला जो कहा था ना वो सुनाने लगा हूं, क्या कहा, मोहम्मद का सदका। अब जो मोहम्मद दूल्हा बने थे ना, हजरत अबू तालिब ने कहा, अबू तालिब ने कहा संदूक लाओ तालिब, संदूक लाओ। संदूक लाया गया, संदूक खोला, यूसुफ की रिदा, इब्राहिम की कमीज, इस्माइल का मामा, दाऊद की जरा, मूसा का पटका, ये सारी चीजें निकाली, मोहम्मद को पहनाई। अरे भाई साहब दूल्हा नया था सामान पुराना, काश तवज्जो किया होता, लेकिन मैंने तारीख पढ़ा तो उसमें लिखा था कि ये नबियों के इस्तेमाल की निजी चीजें हैं, निजी चीजें हैं, और ये सारी चीज वारिस को मिलती है। अबू तालिब बाजार से नहीं लाए, नबियों के वारिस है। जिस जुमले के लिए मैंने इतनी बात सुनाई वो जुमला सुन लीजिए, अब्बास का पहला चेहरा पटके से पकड़ा और जमीन पे पटका। देखो खतीब के जुमलों की कदर नहीं करोगे ना मजा नहीं आएगा। मैंने खुदा की कसम अभी अपने खिताबत के जौहर दिखाए नहीं है, उन्हीं जौहरों में से एक जौहर जंगे सिफीन के हालात पढ़ते हुए मैं अक्सर पढ़ता हूँ। सोचो तो कभी क्या खूबसूरत लम्हा होता होगा मैदान सिफीन में, जब मालिक का मालिक मालिक को मालिक कहता होगा, मालिक अश्तर। अब जुमला समझ लो कितना खूबसूरत लम्हा होता होगा जब मालिक का मालिक मालिक को मालिक कहता होगा और मालिक हाथ जोड़ के कहता होगा जी मालिक। ये हुनर बहुत अच्छी तरीके से आता है मुझे, लेकिन जो तारीख पेश कर रहा हूँ वो सुनो। अबू तालिब ने क्या कहा, आज इसे ज़िबह करके अपने मोहम्मद का सदका उतार दूं। भाई तुम भूल गए हो, मैं नहीं भूला, मनाकिबे सादत में ये जुमला लिखा हुआ है कि जैसे ही हाजी अपने हराम में खंजर छुपा के आए, अब्बास काबे की छत पे गए, हुसैन की तरफ देख के कहा आका इजाजत दीजिए मीना से पहले यही ज़िबह। बाद
में होंगी, मैं इन्हें यहीं ज़िबह कर दूंगा। अबू तालिब चेहरे अव्वल है अब्बास का, करबला में जो जंग लड़ी है ना उसी तलवार से लड़ी थी। तुम सलमान मख्तल की किताब लिए हुए थे ना हाथ में, मख्तल हजरत अब्बास, मैंने कालूपुर गुजरात में सुनाया था, तुम्हें याद होगा कि मजमा और सरखेज में भी ये फिक्रा सुनाया, मजमा घुटनों के बल खड़ा था, मैं दाद नहीं मांग रहा हक अदा करना, ये तलवार महजम अबू तालिब की थी, अबू तालिब की थी, अबू तालिब की थी, हाथ में आई अब्बास के, इसी से अब्बास करबला लेके आए थे। लेकिन जब मैंने पढ़ा तो पता क्या चला, ये तलवार महजम हिंद से बन के गई थी। बड़ी तारीखें हैं भाई, क्या क्या बातें पढ़ूं और क्या क्या छोड़ दूं, बड़ी तारीख है, यहां से बन के गई थी। इसीलिए हजरत अब्बास ने कहा था, अगर आका रजस का जुमला है, अगर आका अभी आओगे अभी के अभी दिखाऊंगा, अगर मेरा आका हुसैन मुझे इजाजत दे दे, मैं तुम्हें हिंद की तलवार से इतना मारूंगा। आखिरी इमाम के लश्करी हो आप से लेके वो चेयर पे बैठे हुए जितने चेयरमैन हैं, और उधर तक जहां तक मैं देख सकता हूं, सब सुने ये फिक्रा, क्या जुमला कहा अब्बास ने, अगर मेरा आका मुझे इजाजत दे देगा, मैं हिंद की तलवार से तुम्हें यहां इतना मारता कि फिर तुम्हारी कोई औलाद किसी इमाम के सामने। सरकार वफा का फिक्रा, ये तो ज़िमनन मैंने सुना दिया तुम्हें, इस घराने की फजीलत वगैरह बंदा बयान ही नहीं कर सकता, किसी की ज़बान में दम ही नहीं, जिब्राइल की तो लड़खड़ाती है। वहां से इजाजत मिल चुकी थी, चादर के पास आके रुके या नहीं रुके, खुदा का शुक्र अदा करो, जाओ हुसैन की तारीफ पढ़ो। अल्लामा हाशिम बहरानी ने लिखा है, कभी तो अपने मुकद्दर पे फख्र किया करो, कभी तो ये सोचो कि तुम कपड़ों में नहीं आ सकते, आज इतनी मेराज पे चले गए हो, इतनी मेराज पे चले गए हो कि तुम्हारा सीना फट रहा है, कलेजा बाहर आके धड़कने के लिए बेताब है। खुदा की कसम कभी तो सोचा करो, मैंने इन आंखों से पढ़ा है, हाशिम बहरानी ने लिखा कि हुसैन के किसी भी काम के लिए जिस फरिश्ते को एक बार इजाजत मिली उसका नंबर दोबारा कभी नहीं आएगा। अब तुम कितने खुशनसीब हो, यहाँ भी मजलिस, वहाँ भी मजलिस, यहाँ सभी वहाँ सभी, यहाँ नया वहाँ नया। एक बार जिसका नंबर आ गया दोबारा नहीं आता, तुम मुकद्दर के धनी नहीं हो, बार बार हुसैन का काम कर रहे हो, ये चक्करबाजियों में ना पड़ा करो, छोटा सा मुंह बड़ी बड़ी बातें, नजर इतना क्यों बन रहा है, अरे आपको क्या तकलीफ है, आप कंजूस है अपने घर रहिए, क्योंकि मेरे मौला ने कह दिया जिसके दिल में कंजूसी है उसमें अली नहीं है। भाई भाई आपकी पर्सनल कंजूसी से हमें क्या मतलब, हमें क्या मतलब आपकी पर्सनल कंजूसी से, या आपने अपने बेटे के वली में लुटाया, हमें क्या मतलब, हम तो कौम के आईने में देखेंगे सबील पे खर्च किया या नहीं। नहीं, अहले बैत की राह में दिल खोल के खर्च करो। कुछ लोग आते हैं मेरे पास, ये लोग हैं ढेर सियाने, भाई बंबई से आया हूँ तो कुछ लफ्ज़ वहाँ के इधर पहुँचाऊँ, वहाँ ढेर सियाने हैं, खुदा की कसम बड़े तेज आके कहेंगे, छोटा सा मुंह बना के मौलवी के पास बैठेंगे और कहेंगे, मौलाना दुआ कीजिए ना अल्लाह हमें भी दे तो हम भी खर्च करें। ये लोग हैं बहुत तेज, जाके कुरान और हदीस पढ़ो, ये लिखा नहीं है कि हमारी राह में दोगे तो हम देंगे। अहले बैत रकम नहीं देखते, नीयत देखते। एक
बंदा दिन में 500 कमाता है, मजलिस में 250 दे दिए, तो उसने अपनी 50% दुनिया दी है। और एक बंदा दिन का 1,00,000 कमाता है, 1,000 रुपए दिए, क्या दिया? अहले बैत के यहां परसेंटेज देखा जाता है। लिहाजा तुम्हें क्या क्या बताऊं, 1 रुपए भी हुसैन पे खर्च करते हो ना तो हुसैन कर्ज नहीं रखता। तुम्हारा बाल बाल बिका हुआ है हुसैन के आगे, बाल बाल, तुम्हारी आल बिकी हुई है। खरीदा हुसैन ने, खरीदा हमें हुसैन ने, हम आज जो अनमोल हैं हुसैन के खरीदने की वजह से। बस सिमट गई बात, और क्या किया जाए। कल इंशाल्लाह, आप लोग असल में इतनी ताखीर से आते हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आप गदीर ही भूल चुके हैं। गदीर में मोहम्मद ने यह किया था कि जो आगे बढ़ गए उन्हें पीछे बुलाओ, जो पीछे रह गए उनका इंतज़ार करो। और अली ने अपने ज़माने में ही कह दिया था कि हम वो नुक्ता इतदाल हैं, जो आगे बढ़ गया वो भी गया, जो पीछे रह गया वो भी गया, यानी जो अली को अल्लाह कहेगा वो भी मरा, और जो अपने जैसा कहेगा वो भी गया। अली बंदे और खुदा के बीच के राबते का नाम है। कभी इनके घराने के बारे में शक न करना। हाँ, खुदा की कसम 100 आयतें दिखाऊंगा जो अबू तालिब ने अपने शेर में पहले कहा, खुदा ने कुरान में बाद में रखा। शान अबू तालिब कोई क्या बयान करे, अल्हम्दुलिल्लाह अबू तालिब ने पहले कहा, का सूरह हम्द में अल्हम्दुलिल्लाह रखूंगा अबू तालिब, तुझे काफिर कहने वाला भी झूम झूम के पढ़ेगा। तुझे काफिर कहने वाला भी झूम झूम के पढ़ेगा। अगर अबू तालिब से इतनी दुश्मनी है, निकाल दो। और अच्छा यही नहीं हुआ, अल्लाह ने सूरह हम्द में रख दिया, मोहम्मद ने कह दिया कि जिसकी नमाज में सूरह हम्द नहीं उसकी नमाज नहीं। बहुत बहुत फजीलत है। मैंने बताया तो सरकार के ऊपर ये किताब अल्लामा अमीनी ने किताब लिखी है, उसमें बताया है कि ये जो फितरत का दौर है ना, इसमें हुज्जियत का काम, वसायत का काम इनके घराने ने अंजाम दिया। तुम देखो ना, हजरत अबू तालिब के बाबा ने, ये माँ पहले जो है बेटे को मीरास में मिलती थी, अब्दुल मुत्तलिब ने हराम किया। तवाफ पहले जितनी बार चाहो लगा लो चक्कर, अब्दुल मुत्तलिब ने कहा सिर्फ 7 चक्कर लगेंगे। खुदा ने कहा अब्दुल मुत्तलिब जो तुमने कह दिया वही हो गया। कानून बनाए, ये घराना फिक्रों में आने वाला घराना नहीं है। जो फजीलत समझ में ना आए, तुम लावारिस थोड़ी हो, पर्दे में तुम्हारा वारिस बैठा है, उसकी तरफ लौटा दो कि मौला जब आइएगा तो मुझे समझा दीजिएगा। ज़रूरी थोड़ी है कि हर बात समझ में आ जाए, गुजारिश कर रहा हूँ और एक मशवरा भी दे रहा हूँ, और यहीं से मसाइब शुरू करूँगा। अगर फजीलत की कोई बात अहले बैत की मसाइल फजाइल समझ में ना आए तो इनकार मत करना, बल्कि दाहिना हाथ सीने पे रखना और बायां हाथ सर पे, और दोनों को थपकी दे के कहना अभी तुम इतने बड़े नहीं हुए कि अली समझ सको। अभी हमारी हैसियत छोटी है, खुदा की कसम अबू जर न समझ सके अली के मुकम्मल फजाए। आज हजरत अबू तालिब इस दुनिया से गए। एक जुमला से पढ़ूंगा, उसके बाद चंद फिक्रे मसायब के पढ़ूंगा, लेकिन एक जुमला हजरत अबू तालिब के मसायब का पढ़ूंगा जो बहुत बाद की तारीख ने लिखा, लेकिन आज से 200 साल पहले लिखा कि अबू तालिब के जनाजे पे मोहम्मद ऐसे रो रहे थे जैसे अकबर के जनाजे पे हुसैन। गिरिया किया करो मेरे बच्चों, तुम्हारे 8वें मौला ने कहा है कि माओं को चाहिए अपने बच्चों को रोना सिखाएं।
अपने बच्चों को कहा करो कि मजलिसों में ऊंची आवाज में रोया करो, तुम्हारी आवाज फातिमा को बहुत पसंद है। मैं दुआ देता हूं आपको कि मौला इमाम जमान के लश्करे अव्वल के सफे अव्वल में खड़े हो। अबू तालिब पे रोना चाहते हैं तो आइए मोहम्मद का मरसिया पढ़ता हूं। सुन तो दिया ना कि ऐसे रो रहे थे जैसे हुसैन अकबर के लाशे पे। मैं बताऊं अकबर के लाशे पे हुसैन कैसे रो रहे थे, यही तारीख ने लिखा कि कभी पेशानी चूमते हैं, कभी रुखसार चूमते हैं, फिर चेहरे को हिला के कहते हैं अकबर कुछ बोलोगे नहीं। खुदा की कसम जिस अंदाज में आप क्रिया करते हैं अल्लाह आपकी आवाज को सलामत रखे। अकबर कुछ बोलोगे नहीं, वैसे ही अब्बा खुदा की कसम जनाबे मोहम्मद अरबी अपने चचा का शाना हिला के कहते हैं बड़े मसाइब हैं अबू तालिब के। दो जुमले सुनाया सिर्फ इसलिए ताकि अगले बरस तक किताबों में तलाश करो कि अबू तालिब के जनाजे पे कौन कौन सा मरसिया पढ़ा। लिखा है कि मोहम्मद ने अबू तालिब का जनाजा न छोड़ा, यूं दोनों बाहें चचा के गले में डाली और आवाज दी चचा मुझे गले कौन लगाएगा। चचा सब मुझे मारने आते थे, आप सीने में छुपा लेते। फिक्रा सुन लेना, एक मर्तबा जोर से सीने को दबाया और दबा के कहा चचा अगर आज आप नहीं बोले मोहम्मद मर जाएगा। दो जुमले सिर्फ भाई। सरकार ने अबू तालिब सरकार पे सलाम पढ़ा, भाई ने जनाबे सकीना के हाल से चंद शेर पढ़े थे। मैं तुम्हें सिर्फ बीबी सकीना की एक मुसीबत सुनाऊंगा। देखो जब नाम आया करे ना सकीना तो रो लिया करो, इसलिए कि मर्सिये की किताब का नाम है सकीना। अब सरो सीना पीट के रोना। तुम्हें आज बीबी सकीना की जबानी सिर्फ दो जुमले सुनाऊंगा, सिर्फ दो जुमले, किसी रावी की जबानी नहीं सुना रहा हूं, बीबी सकीना की जबानी सुनो। बीबी सकीना को मेरी तरफ देखो, मसाइब समझ जाओगे। बीबी सकीना को अब्बास जमीन पे चलने नहीं देते थे। यार शर्म करके न रोया करो, शर्म करके न रोया करो, उस हुसैन की ये बच्ची बड़ी मजलूम है। ये मसाइब तुम्हें याद रह जाएंगे। हाँ खुदा की कसम मैं मर भी गया तो ये मसाइब तुम्हारे जहनों में महफूज रह गए। अब्बास सकीना को जमीन पे नहीं चलने देते थे। बीबी जमीन पे चलती थी ना, अब्बास की नजर पड़ती थी गोद में उठा लेते, गोद में उठा लेते थे। देखो तुम भी चचा हो, तुम्हारी भी भतीजियां हो, गोद में उठा लेते तो उठा के कहते थे अरे मेरे होते हुए मेरे आका की बेटी जमीन पे चले। ए आजादारो भावनगर के मोमिनीन कयामत हो गई, सकीना को चलने ही नहीं देते थे, हमेशा उठा लेते थे। 11 मुहर्रम को सकीना के हाथ में रस्सी बांध के खींचा गया, सकीना चल ना पाई, कुरान का रूप लिया। Thank you.
पढ़ा, इन आंखों से पढ़ा, सात कदम, सात कदम, हाथ में रस्सी बांधी गई, खींचा गया। अल्लाह की कसम, ये गाजी का परचम है, सात कदम चल के सकीना बैठ गई। अब्बास मेरे मौला, या शाहिद रिज़वी को इसी जुमले पे मौत दे दे, या समझने की तौफीक दे दे, सकीना बैठ गई। फिर फुरात का रुख किया और रोके का चचा, आइए ना अगर पहले चलने देते आदत तो बन जाती। जो बच्ची सात कदम चल के बैठ गई, वो करबला से कूफा। यार बेटियां हैं, तुमने गोद में पाली है। एक जुमला तुम्हें सुना दूं, मेरे घर बच्ची है, मेरे घर बच्ची है, नाम सकीना है। मेरे घर मैं सख्त दिल नहीं हूं, मैं खुदा सख्त दिल नहीं हूं। एक दिन मैंने उस बच्ची को, मीनास तुमने देखा होगा, सलमान तुमने भी देखा है, उस बच्ची को मैंने गोद में उठाया। दोपहर का वक्त था, मैं लेके नीचे उतरा, लेके नीचे उतरा। मैंने उससे कहा, बेटा मैं एक मसायद समझना चाहता हूं। मैं बीबी सकीना के मसायब पढ़ नहीं पाता हूं, अब बात से आज भीख मांगी है कि मुझे पढ़ने की तौफीक। तो नौजवानों मुझे माफ कर देना, बुजुर्गान मेरा दिल सख्त नहीं है, मैं अपनी जिगर के टुकड़े को नीचे लेके आया। मैंने कहा, बेटा आज तेरे बाबा को मसायब समझना है। मेरे कलेजे से चिमटी हुई थी, मैंने कहा जमीन पे उतर जा। जब वो उतरने लगी ना, मैंने उसके पैर से चप्पल निकाल दिया। क्या मेरे साथ चंद कदम नंगे पैर चार पांच कदम चल के रोने लगी, आवाज दी, बाबा मेरा पैर। तेज धूप थी, रोने लगी, कहा बाबा मेरा पैर चल रहा। मैंने करबला का रुख किया, मैंने कहा बाल मेरी बेटी इतनी कम शिद्दत में पांच कदम नहीं चल पाई, तेरी पति की सकीना। आज जिनकी छोटी बेटियां हैं ना, घर जाना, गोद में उठाना, उनके तलवे को छूना, तुम्हारे रुखसार से ज्यादा नर्म होते हैं। होते हैं या नहीं, जाके तजुर्बा कर लेना। तुम्हारे रुखसार से ज्यादा नर्म होंगे उनके तलवे। पढ़ दूं मसायब, जो सात कदम नहीं चल पाई वो मीलों चलती रही, पैरों में छाले पड़ गए, छालों में कांटे चुभ गए। भावनगर के अदादारों शर्मा के नरों छालों में कांटे चुभ गए, एक जगह बैठ गई सकीना। बस एक या दो मिनट बैठ गई सकीना। हुसैन का सर जिस नैजे पे था वो रुक गया,
आगे नहीं बढ़ा। जजर बिन कैस मलहून, अबू अय्यूब गुनवी, हारिस बिन नौफिल, शिब्र ताजियाना लेके आया, सज्जाद को मारना शुरू किया। देखो मैं इसके बहुत तवील वाकया सब छोड़ के, तेरे बाबा का सर जिस नेजे पे था वो रुक गया। सज्जाद ने रो के कहा, जरूर सकीना कहीं छूट गई है। अजादारों तुम्हें बताऊं, उलमा ने कहा है अगर बेटी का नाम सकीना रखना ना तो रोजार पे तमाचे न लगाना। इमाम ने तो कहा है जनाबे फातिमा के लिए, लेकिन उलमा ने लिखा है बेटी का नाम सकीना रख के तमाचे न लगाना। हुसैन का दिल दुखता है। बस आखिरी फितरा सिमट गई बात, आखिरी फितरा। सैयद सज्जाद आए, आके कहा बहन बहन चलिए ना, मुझे वादा कर रहा हूं कब्र की आखिरी हिचकी तक याद आएगी ये मसाए। मुझे भी याद है, आपको भी याद रहेगा। अल्लाह आपको तूले उम्र दे, उज्जत का सिपाही बनाए। बहन चले ना, पता है घुटनों में सर दिया हुआ था सकीना ने। सज्जाद की आवाज पे सर उठाया, उठा के कहा जोड़े जोड़ के कहा भैया जब तक ताकत थी चली ना, ए भैया पैरों में ताकत नहीं, अजादारों अगर तुमने बेटियां पाली है तो इस मसाए पे चीख जरूर मारना। इधर शिमर ने ताजियाना मारा, उधर सकीना जमीन पे लेट गई, गोलियां खुद को खींचते बेचारे मेरे भैया को नमा। समेट लिया, यकीनन तुम में कई सैयद सज्जाद बैठे हो, खेंचते हुए खुद को कहां लाई पता है, आखिरी फितरा है, खुद को कहां लाई। हुसैन का सर जिस नेजे पे था ना वहां। अच्छा तमाचे तो बहुत लग चुके थे, इतने तमाचे लगे थे कि सर नहीं उठा पाए। खुदा खुदा किसी बेटी को यह दिन न दिखाए। बस जब बंदा कोहनियों के बल होना और तमाचे बहुत लगे हो तो सर उठाया नहीं जाता। तुम्हें क्या खबर सकीना का रुखसार कहां, शिवर का हाथ कहां। कभी कभी हयात ने साथ दिया ना तो बीबी सकीना को जो तमाचे लगे थे ना उसकी तफसील तुम्हें सुनाऊंगा। आवाज दी बाबा बाबा, हुसैन का सर नेजे से रोने लगा। बाबा तेरी बेटी बुला रही है, बाबा बाबा सकीना खड़ी नहीं हो सकती बाबा। सरे हुसैन नेजे से नीचे आया, मैं मर भी जाऊं तो यह फितरा जरूर पढ़ूंगा। मेरे गाजी बोला मेरी सरकार बीबी ज़ैनब, ए सैयदा बीबी आपसे इजाजत लेके ये फिकरा पढ़ लो। आवाज दी बाबा बाबा बाबा, मैं खड़ी नहीं हो सकती। सर हुसैन नीचे आया क्या, बाबा बाबा इंसाफ से बताइए, आप अपनी पुपियों से पूछ लीजिए, मैंने करबला के बाद से कुछ मांगा नहीं है। कहा नहीं, जुमले पे कौन कितनी देर रोएगा मुझे नहीं पता। तारीख के दहाने से ये बिगड़ा पड़ रहा हूं, बाबा भूमिया से पूछ लीजिए कुछ मांगा नहीं है। अगर कोई यतीमा बन के कुछ मांगे तो मिलेगा।
बुलंद हुई, क्योंकि हुसैन का ही जुमला है ना, यतीम को खाली न लौटाओ। बेटी ने कहा बाबा अगर यतीमा बन के कुछ मांगू तो मिलेगा, मैं हाथ जोड़ रहा हूँ। हुसैन की क्या कैफियत हुई मैं नहीं पढ़ सकता। कब बेटी क्या मांगना चाहती हूँ, कब बाबा कभी कुछ नहीं मांगा, कोई चीज का मुतालबा नहीं किया। बाबा तेरी मजलूमा बेटी तुझसे मांगती है, कल सकी ना मांगो मगर कुछ ऐसा ना मांगना जिससे मुझे तकलीफ हो। कब बाबा तकलीफ दूर